Hello friends, so today we will read chapter 1, A Tale of Two Birds of our book A Pact with the Sun of class 6th. So let's start. There once lived a bird and her two newborn babies in a forest. एक बार एक बर्ड अपने टू न्यूबॉर्न बेबीज के साथ एक जंगल में रहती थी. They had a nest in a tall shady tree. उनका जो नेस्ट था वो एक लंबे और शेडी ट्री पे था. एंड देयर द मदर बर्ड टुक केयर ऑफ हर लिटिल वंस डे एंड नाइट. और जो उनकी मदर बर्ड थी वो उनका दिन रात अच्छे से ख्याल रखती थी. वन डे देयर वाज अ बिग स्टॉर्म. एक दिन बहुत तेज तूफान आया. देयर वाज थंडर, लाइटनिंग एंड रेन. उस दिन बहुत ज़्यादा तेज़ हवाएं चली, बिजली गिरी और बहुत तेज़ बारिश भी हुई. एंड द विंड ब्लू डाउन मैनी ट्रीज. और जो हवाएं थी उन हवाओं की वजह से बहुत सारे ट्रीज नीचे आ गए. द टॉल ट्री इन विच द बर्ड्स लिव्ड ऑल्सो केम डाउन. जो वो बड़ा वाला ट्री था जिस पे उन बर्ड्स का नेस्ट था वो वाला ट्री भी नीचे आ गया. अ बिग हैवी ब्रांच हिट द नेस्ट एंड किल्ड द बर्ड. जो जैसे पेड़ नीचे आ रहे थे तो एक पेड़ की टहनी जिस पेड़ पे वो बर्ड्स रहते थे उनके नेस्ट पर आकर पड़ी और जो मदर बर्ड थी वो मर गई. फॉर्चुनेटली फॉर द बेबी बर्ड्स. खुशकिस्मती से जो बर्ड्स थे, न्यूबॉर्न बेबीज जो थे वो बच गए. द स्ट्रॉन्ग विंड ब्लू दैम अवे टू द अदर साइड ऑफ द फॉरेस्ट. कि जो तेज़ हवाएं थी वो उन बेबी बर्ड्स को फॉरेस्ट के अदर साइड मीन्स दूसरी साइड ले आई. One of them came down near a cave where a gang of robbers lived. जो एक बर्ड था वो एक गुफा के बाहर आकर गिरा जिस गुफा में एक चोरों की गैंग रहती थी. The other landed outside a Rishi's ashram a little distance away. जो दूसरा बर्ड था वो एक ऋषि के आश्रम के थोड़ी सी दूरी पर आकर गिरा. So that's it for today. If you like, then like, share and subscribe to my channel. Thanks for watching.